वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं तुम किस तरीके से, हाँ सही सुना, तुम किस तरीके से कूल साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, वो भी अपने वाइन्स के चैनल के लिए, कॉमेडी वीडियोस के लिए और एटसेट्रा सो ऑन। और हर बार की तरह मैं तुम्हें आज भी 2 तरीके बताऊंगा, वो भी यूनिक वे से। दोनों तरीकों के लिए तुम्हारे पास 2 चीज़ होनी चाहिए, जो कि है एक पहली चीज़ होनी चाहिए स्मार्टफोन, और जो दूसरी चीज़ होनी चाहिए वो होनी चाहिए इंटरनेट, जो कि हर किसी के पास अवेलेबल रहता है आज के टाइम पे तो। और हाँ, मुझे माफ़ कर देना अगर मैं ये कहना भूले कि साउंड इफेक्ट्स नो कॉपीराइट हैं, क्योंकि तुम्हारा मेन मोटिव यही है कि तुम किस तरीके से उन साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हो तुम्हारे पास ना कॉपीराइट भी आए। तो हाँ, ये नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स हैं जिनको तुम डाउनलोड कर सकते हो अपनी वीडियोज़ में। चलो तो लेके जाता हूँ मैं मोबाइल की स्क्रीन में और दिखाता हूँ किस तरीके से तुम्हें डाउनलोड करना है नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स। सो भाई, जो हमारा पहला वे है वो तो ये है कि तुम काइनमास्टर नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड करो और उसके एडसेट स्टोर में जाओ और फिर साउंड इफेक्ट्स में जाओ। यहाँ पे तुम्हें हर चीज़ के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे और ये नो कॉपीराइट भी हैं, यानी कि तुम इन्हें फ्री में यूज़ कर सकते हो। यहाँ हर कैटेगरी के तुम्हें मिलते हैं कंप्यूटर, यहाँ तुम्हें स्पेस से लेके हुश तक के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। तो गाइस, अब बढ़ते अपने नंबर 2 की तरफ। वो देखो कितना प्यारा व्यू आ रहा है, वहाँ पर शीशे टूटते हुए नंबर 2 लिखा हुआ। अब तसल्ली से बता देता हूँ, वो है ऑडियो लाइब्रेरी। यहाँ तुम्हें साउंड इफेक्ट्स में जाना है, यहाँ पे जाके तुम्हें हर कैटेगरी के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे और यहाँ पे जाके तुम सर्च भी कर सकते हो, जो साउंड इफेक्ट्स तुम्हें चाहिए वो भी मिल जाएगा तुम्हें, और यहाँ पे कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हो। और साथ ही साथ एडिशनल चीज़ भी बताऊँ कि ये सारे नो कॉपीराइट हैं। तो गाइस, अब तक तो तुमने 100 साउंड इफेक्ट डाउनलोड भी कर लिए होंगे। तो टिल देन टेक केयर एंड बाय, सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड लाइक दिस वीडियो, फॉलो मी एवरीवेयर। टिल देन टेक केयर एंड बाय।